स्वागत करता हूं और आपको धन्यवाद करता हूं कि आप लोग मेरे वीडियो देख रहे हैं। और मैं आपको आज एक गाना गा के सुनाना चाहता हूं। वो गाना आप सुनिएगा, आप रिएक्शन दीजिएगा। तो चले आप हम गीत गाएंगे, जीतेंगे हम। जो हमारा एक अच्छा आत्मिकी युद्ध का गाना है, वो हम गाएंगे और परमेश्वर को महिमा करेंगे। जीतेंगे हम, जीतेंगे हम, यीशु में ही जीतेंगे हम। जीतेंगे हम, जीतेंगे हम, यीशु में ही जीतेंगे हम। विश्वास से मैं चलता रहूं, तेरी आत्मा की शक्ति से आगे बढ़ूं। विश्वास से मैं चलता रहूं, तेरी आत्मा की शक्ति से आगे बढ़ूं। तेरे ही वचन दिल में रहे, मेरे जुबा पे रहे। जीतेंगे हम, जीतेंगे हम, यीशु में ही जीतेंगे हम। जीतेंगे हम, जीतेंगे हम, यीशु में ही जीतेंगे हम। ऊंचे पहाड़ हिल जाएंगे, सरहद जो है वो मिट जाएंगे। ऊंचे पहाड़ हिल जाएंगे, सरहद जो है वो मिट जाएंगे। नामुमकिन को मैं मुमकिन करूं, तुझ पे विश्वास से यीशु। जीतेंगे हम, जीतेंगे हम, यीशु में ही जीतेंगे हम। जीतेंगे हम, जीतेंगे हम, जीतेंगे हम, जीतेंगे हम, यीशु में ही जीतेंगे हम। यीशु में ही जीतेंगे हम। आप लोगों को मैं धन्यवाद देना चाहता हूं। ये गाना सुनकर आप लोगों को आशीष परमेश्वर दे चुका है और मैं चाहूँगा कि आप लोग परमेश्वर को प्रेम करें, परमेश्वर को विश्वास करें, परमेश्वर को महिमा करें और विश्वास को जो दौड़ है, जो जर्नी है, उस पर आप लोग निरंतर लगी रहे। और आप लोगों को परमेश्वर ने कृपा करके, परमेश्वर ने प्रेम करके, परमेश्वर ने इतना आपको प्रेम किया और हमको प्रेम किया और हमको नया जिंदगी दे दी। इतना ही नहीं, बल्कि ख्रिस्ट यीशु ने हमको अपना जिंदगी दे दिया। आप लोगों को धन्यवाद। परमेश्वर आपको आशीष दे। और हमारा पेज जो थॉमस बोगटी का पेज है वो लाइक करना, और मेरा एक चर्च टीवी यूट्यूब चैनल है उसको भी आप लोग लाइक करना। और यदि आपका कोई गवाही है, यदि आपका कोई गाना है, तो चर्च टीवी को भेज देना, क्योंकि वो चर्च टीवी आपका वीडियो पब्लिश करने के लिए खुश होगा। धन्यवाद।